दोस्तों स्वागत है आप लोगों का आपके अपने चैनल टोटल देसी नुस्खे में। दोस्तों आज हम उन लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन लेकर आए हैं जो लोग सूखी खांसी और दमे से काफ़ी दिनों से परेशान हों। जो ये मेडिसिन है ये बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है और बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट है इस प्रॉब्लम में, जो कि सूखी खांसी या फिर दमा की प्रॉब्लम हो, नज़ले की प्रॉब्लम हो, सांस की प्रॉब्लम हो, उसमें ये बहुत ही अच्छा कार्य करती है। तो दोस्तों क्या है कि मैंने ये जो मेडिसिन इसलिए मैं लेकर आया हूँ, मैंने बहुत से लोगों को देखा है जो लोग सांस की प्रॉब्लम में, दमे की प्रॉब्लम में और सूखी खांसी की जो प्रॉब्लम होती है उसमें लोकल डॉक्टरों के पास जाते हैं और वो डॉक्टर क्या करते हैं, उनके केनाकोट का इंजेक्शन लगा दिया या फिर बेटनीसोल की टेबलेट पे डाल दिया या फिर डेक्सोना टेबलेट उसके लिए दे दी या फिर उसको क्या नाम है ओमनिकोर्टिल या मतलब जो स्टेरॉइड जो मेडिसिन होती हैं उन पे उन लोगों को डाल देते हैं। और वो जो मेडिसिन होती हैं वो क्या करती हैं, वो उन लोगों के लिए इतना फ़ायदा नहीं करती जितना नुकसान कर देती हैं। ये इस बीमारी को तो परमानेंट सोल्यूशन करती ही नहीं है, लेकिन क्या होता है कि शरीर में और भी बहुत सी बीमारियां बना देती हैं। तो मेरी आप लोगों से ये दरख्वास्त है कि आप स्टेरॉइड मेडिसिन से बचें और ज़्यादा से ज़्यादा जो कोशिश करें, जो ये प्रॉब्लम होती हैं इनमें ज़्यादा से ज़्यादा आयुर्वेदिक या होम्योपैथिक मेडिसिन लेना स्टार्ट करें। आयुर्वेदिक मेडिसिन जो होती हैं हम लंबे समय तक अगर उन्हें यूज करते हैं तो उनसे हमारे शरीर पे कोई नेगेटिव इफेक्ट नहीं होता, कोई साइड इफेक्ट उसका नहीं होता। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है कि आपके अपने चैनल टोटल देसी नुस्खे को सब्सक्राइब एंड घंटी के आइकन पर जरूर क्लिक करें। वीडियो की साइड में एक लाल सा बटन होगा जिस पे लिखा होगा सब्सक्राइब, उस पर क्लिक करें और साइड में घंटी का आइकन होगा उस पर ज़रूर क्लिक करें। उससे क्या है कि हमारे चैनल पर आने वाली कोई भी नई वीडियो आपकी जानकारी से रिलेटिव हम अपलोड करते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपको पहले से मिल सके। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की जानिब। दोस्तों इसमें जो हमारी फर्स्ट मेडिसिन है वो है वैद्यनाथ कंपनी की वसा वलेह। बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है जो कि बहुत ही अच्छा रिजल्ट इसका है खांसी, सूखी खांसी और दमे में, और कुछ ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है। ये थोड़ा बहुत ही कम इसका प्राइस है। दोस्तों इसका जो प्राइस है वो 71 रुपये है। 71 रुपये की ये मेडिसिन है। और जो दूसरी मेडिसिन है दोस्तों वो है चित्रक हरित की मेडिसिन है जो दूसरी है, और इसका भी कोई ज़्यादा कॉस्ट नहीं है, यह है 95 रुपये की। और दोस्तों ये जो मेडिसिन है इसका यूज है इन दोनों मेडिसिन को खोलकर, डिब्बी खोलकर दोनों को मिक्स कर लेना है। दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसकी आधा चम्मच, चाय वाली जो चम्मच होती है उसको आधा चम्मच सुबह और शाम गुनगुने पानी के साथ आपको लेना है। और दोस्तों इसको लेने के लिए आपको कहीं कोई परेशानी नहीं होगी। आप किसी भी मार्केट में आप रहते हो, जहाँ भी मार्केट में जाओ, पंसार की दुकान से या मेडिकल स्टोर पर भी ये उपलब्ध होती हैं। और पंसार की दुकान पे आपको जाकर ये डिब्बी का नाम बोल देना है, आपको मिल जाएगी। ये जो मेडिसिन है हर जगह उपलब्ध है, ऐसा नहीं है कि आपको इसको ख़रीदने में, और आप चाहें तो इसे ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। ऑनलाइन में जो इसका जो लिंक है वो मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप चाहें तो वहाँ से इसे परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी उन लोगों के लिए जिनको सूखी खांसी या दमा है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही किसी बेहतरीन और नई जानकारी के साथ, आपकी हेल्थ से जुड़ी हुई बेहतरीन जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहो, स्वस्थ रहो। ओके दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब और घंटी का आइकन पर क्लिक करना ना भूलें प्लीज़।